पीछे। दिन में कोई भी टाइम या रात में कभी भी यहाँ बहुत तेज पेन रहता है फिर वो घर पे वाइब्रेटर है, फिर मैं वो करवा लेती हूँ, तो फिर रिलैक्सिंग एक पॉइंट होता है जो बहुत ऐसा पेन करता है, फिर कुछ इस एरिया, ये एरिया होता है, यहाँ पे पेन होता है, ठीक है। देन बस ये इतना ही है, इसमें नहीं होता और कहीं पेन नहीं, सिर्फ ये है। फिर बस मुझे फिर ऐसे ऐसे करके बैठा रहना पड़ता है, थोड़ा थोड़ा काम करती रहूंगी। आपको दर्द कहाँ है? यहाँ पे, ये और जब मैं आपको यहाँ से चेक कर रहा हूँ ना, तो यहाँ पर एक छोटा सा हम्प दिख रहा है मेरे को, आपको महसूस होता है? अच्छा, नेक को उस तरफ मूव करें, इजीली कर पा रहे, इस तरफ ये पेन, हल्का सा पेन, यहाँ पे पेन ज्यादा रहता? एग्जैक्टली ये ये जगह पेन आती? नहीं, यहाँ पेन नहीं आता, ठीक है। हाथ में रेडिएट करता है पेन? गुड। आप ऐसे टर्न होइए। अभी जब मैं आपको इस प्रोफाइल से देख रहा हूं तो आपकी गर्दन आगे आएगी, नेक फॉरवर्ड है, इसलिए ये मांसपेशियां भी टाइट है। आपको इनमें जकड़न महसूस होती है? कुछ खास नहीं, फ्री नहीं रहती। मैम रिलैक्स। मुझे देखो, रिलैक्स, फाइन। अभी नेक मूव करें, हो रही है ना? इस तरफ सर करके उल्टा लेट, रिलैक्स, फाइन। हाँ। इस तरफ जाता है, relax, fine, and lose your body, relax your body, relax your body, थोड़ा सा बाहर आ जाए, थोड़ा सा, ठीक। रिलैक्स, मेरे हाथों पे वजन दे दो अपना पूरा, लूज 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 लूज, रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स, हाँ, नीचे हो जाएंगे, ये हाथ हैं, सीधा लेते हैं, अच्छा था। सर ने सुपारी दिया, वीडियो रिकॉर्ड करके वाइट को ठीक है मैम, नहीं तो उसका वेट लो, थोड़ा सा आगे आ जाओ, हाँ, इसको बैंड करेंगे, आप किस बैंक में? रिलैक्स रिलैक्स, ये हाथ मुझे दे दो, ठाकुर या गब्बर? आपके लिए इस हाथ को अच्छे से पकड़े प्लीज, छोड़ना नहीं, रिलैक्स, फाइन, गुड, रिलैक्स, रिलैक्स,
सांस छोड़ेंगे, सांस छोड़ेंगे, सांस छोड़ेंगे। Turn on this side. Lose your body. ठीक था? गुड। दोनों हाथ सर के पीछे इंटरलॉक करें, दोनों कहानियां नीचे, सर भी नीचे, सर भी नीचे, एल्बोज भी नीचे। Lose your body. Fine. Good. जाए नीचे इस तरफ। हाँ, ये सर के पीछे जाए इस तरफ। दोनों हाथ मेरे हाथ पे इंटरलॉक करें, अपने हाथ पीछे है मेरे ऊपर, पीछे। हाँ जी, चेक करें। काफी ठीक है। हाँ, वो जो स्टिफनेस लगती है ना, हाँ, नहीं है अब, काफी मूवमेंट अच्छे से हो पा रहा है कोई भी। लूज। रिलैक्स। हाँ, एक बार चेक करिए और फाइन। थैंक यू मैडम। थैंक यू टू